हिकायत है एक बंदा गुनहगार कोई नेक अमल नहीं वो मरने से पहले ना अपनी बीवी को ये वसीयत करके गया कि जब ये मेरा बच्चा जो इस दुनिया में आने वाला है जब ये बड़ा हो जाए जब ये बोलने के काबिल हो जाए तो एक मेहरबानी करना कि इसको ना मदरसे में कार साहब के हवाले करके आना और उनको कहना कि इसको इसको कुरान मजिद कुरान मजीद की तालीम दे तो उसकी शर्क हयात ने बिल्कुल वैसे कि वसीयत थी एक ही बच्चा बाप दुनिया से चला गया बच्चा बोलने के काबिल हुआ जुबान बोलने के लायक हुई तो वो मस्जिद में छोड़ के आई और कारी साहब को बोला किारी साहब इसके अब्बा की ख्वाहिश थी कि मेरा बच्चा जो है वो कुरान मजीद का तालब बने ये मदरसे का तालब इलम हो उनकी ये ख्वाहिश थी तो आप मेहरबानी फरमाएं इसको कुरान मजीद की तालीम दे दें जैसे आज होता है कोई भी आ गया तो हम तो पढ़ा देते हैं तो कारी साहब ने कहा जी ठीक है आप इसको बैठा दें अब वो पहला दिन था बच्चा कारी साहब के पास गया कारी साहब ने बोला कि बेटा पढ़ो रहीम पहला दिन था बच्चे जब बोलना सीखते हैं अमूमन तोतली ज़ुबान होती है बड़ी मीठी ज़ुबान। अब एक माँ अपने बच्चे से कितना प्यार करती है कोई हद नहीं है लेकिन रब ताला सत्तर माओ से भी ज़्यादा प्यार करता है कभी इस जुमले पे ग़ौर किया कि सत्तर माओ से ज़्यादा पता नहीं कितना माओ जितना प्यार करता है कम अज़ कम सत्तर माएँ ज़्यादा की तो मकदार ही कोई नहीं बताई गई तो वो रब जब सुनता है कि मेरा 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 बंदा छोटा सा बच्चा है तोतली जुबान है उसने अपनी तोतली सी जुबान में मेरा नाम लिया और मुझे रहमान और रहीम कहा तो फिर रब ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि अ फ़रिश्तों इसका वालद जो है जो आज़ाब क़बर में मुबतला है उसको उठाओ जन्नत लिबास पहनाओ उसको जन्नत का दाखिला दे दो फरिश्ते पूछेंगे बारी ताला ये कैसे उसका तो कोई ऐसा अमल ही नहीं कि जिस वजह से उसको जन्नत का दाखला मिले तो रब तला फरमाएगा फ़रिश्तों को कि ए फरिश्तों मुझे मुझे हया आती है इस बात से कि इसका बेटा ज़मीन पर बैठ कर मुझे रहमान और रहीम कह रहा हो और मैं उसके बाप को आज़ाब कब्र में मुबला रखूँ लिहाजा उठाओ इसको और जन्नत का दाखिला दे दो क्योंकि इसका बच्चा मुझे रहमान और रहीम कह रहा हो आप बताएँ कहीं ये बात तो नहीं हुई कि कोई इंग्लिश पढ़ने वाला था उसके माँ बाप की बख्शिश हो गई दीन का तालब इलम था जिसको आज हमने वैल्यू कोई नहीं दी जिसको आज हमने समझा कुछ नहीं यही दीन ये दीन के तालब इलम